अस्सलाम वालेकुम। मेरी टूर डायरी में एक और प्लेस का इजाफ़ा हुआ है और वो है कनराज तुबको चश्मा। बहुत ही खूबसूरत जगह है, ऑफ रोडिंग भी थी अच्छी खासी थी और इंतहाई बेहतरीन और पुरसुकून जगह है। तमाम सुनने वाले और देखने वाले को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। भाई ये है कनराज तुबको चश्मा, तुबको पॉन्ड के नाम से भी मशहूर है। भाई ये जो आप लोगों ने जगह देखी है ना यार, ये कैमरे की आंख से जो देखने में मज़ा है ना, वो उससे ज़्यादा कहीं अपनी आंखों से देखने में मज़ा है। रात को सफ़र कर रहे थे तो एक जगह पर हम लोगों ने स्टे किया था और स्टे करने के बाद वहाँ पर मैंने टाइम लैप्स बना लिए थे। ये है टाइम लैप्स, एंजॉय कीजिए। 12 अक्टूबर 2019 की रात को हम लोग कराची से निकले थे। पहले हम गए जरार शाह अलैहिर्रहमा की मदार पे हाज़िरी देकर और फिर वहाँ से हम लोग निकले थे तुबको चश्मा की तरफ। कराची से मिंदर 75 किलोमीटर और पीर बुखर जो है वो 150 किलोमीटर है। पीर बुखर से जो है वो तुबको चश्मा तकरीबन 78 किलोमीटर दूर है। यहाँ पर आपको एक बात मैं बताना जो बहुत ज़रूरी समझता हूँ, अगर आप इस रोड पे नहीं गए तो रात में सफ़र करना आपके लिए मुनासिब नहीं है। अगर आप रात में सफ़र करते हैं तो आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छी मोटरसाइकिल की लाइट या गाड़ी की लाइट चाहिए, तभी आप इस रोड पर सफ़र करें, क्योंकि जिग जैग में रोड बने हुए हैं, बहुत ही बेहतरीन रोड हैं। अगर आप नेचर को एंजॉय करना चाहते हैं तो मेरा मशवरा ये है कि आप दिन में ये सफ़र तय करें।